नमस्ते, सलाम, सत श्री अकाल दोस्तों। मेरा नाम है नसीम और आप देख रहे हैं नेस्टेक। आज मैं आपके लिए लाया हूँ स्मॉल साइज़ का ऐप बोर्ड, जो कि हमारे पास ये 2025 की आईसी का है और ये 6243 की आईसी में है और ये 4440 आईसी का बोर्ड है। तो आज मैं आपको 2025 की आईसी बोर्ड के बारे में बताऊँगा, इसकी कैसे कैसे वायरिंग करनी है, आपको हर एक डिटेल में समझाऊँगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये हमारा 2025 का बोर्ड है, बहुत ही छोटे साइज़ का है, बहुत ही कम कंपोनेंट में बना हुआ है। ये देखिए DEA 2025B, ये हमारी चिप का कोड है। बैक साइड से कुछ इस तरह से है सोल्डिंग इसकी। इसकी वीडियो थोड़ी सी लंबी जा सकती है क्योंकि मैं इसके हर एक कनेक्शन के बारे में समझाऊंगा। आपसे अनुरोध है कि वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ये देखिए कुछ इस तरह से है बोर्ड, बहुत ही छोटे साइज़ का है, स्मॉल साइज़ का है, लोकल मार्केट से आसानी से मिल जाता है। तो मैं आपको कनेक्शन के बारे में समझा दूँ। ये देखिए, पहले मैं आपको इस साइड से दिखा देता हूँ, समझाता हूँ चिप के बारे में। इसमें 16 पिन होती है, 16 पिन। इस साइड देख रहे कट, यहाँ कट शुरू है तो ये ऐसे ऐसे पकड़ेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8, फिर यहाँ से हमारी 9 10 11 12 13 14 15 16। तो ये ऐसे शुरू होती है कट से। इस साइड पलट के देखें तो इस साइड ये पलट जाती है चिप, तो हमारी 16 नंबर की नीचे की तरफ आ जाएगी। ये 16 नंबर जो पिन देख रहे हैं, हम यहाँ पे हम वोल्टेज को इन देंगे, पावर सप्लाई देंगे। 3 वोल्ट से 12 वोल्ट तक हम दे सकते हैं। इसमें हम 3 वोल्ट से 12 वोल्ट तक सपोर्ट करता है ये चिप। और इस साइड देखिए हमारा ग्राउंड है, 4 5 और 12 13 नंबर की पिन, और ये हमारी 9 नंबर की पिन। ये हमारी पूरी ग्राउंड है। ये देखिए ये पूरा ग्राउंड गया हमारे यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये पूरा ग्राउंड गया। यहाँ पे हम माइनस देंगे, वोल्टेज का माइनस देंगे यहाँ पे हम, इधर देखिए। और ये इधर हम पूरा माइनस दे देंगे, इधर हम प्लस देंगे। प्लस माइनस आपको समझ में आ गया है। अब मैं आपको बता दूँ, हम इसमें ये देखिए, अब मैं इस साइड आपको दिखाता हूँ आउटपुट इसकी। ये देखिए हमारी 2 नंबर की पिन और ये हमारी 15 नंबर की पिन, ये हमारा आउटपुट है। 2 नंबर और 15 नंबर की पिन हमारी आउटपुट है, जो हमारे स्पीकर से वायर में जाएगी। इस साइड से मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए ये 2 नंबर की पिन हमारी, ये यहाँ पे, और ये हमारी 15 नंबर की, ये यहाँ पे गई। और ये 2 नंबर की पिन हमारी, ये यहाँ से घूम के यहाँ गई। तो हम यहाँ पे हम स्पीकर की आउटपुट देंगे, स्पीकर की वायर से लेंगे यहाँ पे हमारी। और इधर देखिए, इधर ये हमारा ग्राउंड है, ये इतना बड़ा। ये देखिए इस साइड में दिखा दूँ, 1 2 3 4 3 नंबर की, 4 5 6 7 8 7, ये हमारी 7 नंबर की पिन। और इस साइड हमारी 10 नंबर की पिन, ये हमारी इन है, ऑडियो इन। 10 और 7 नंबर की पिन में हम इनपुट देंगे ऑडियो की। इस साइड देखिए, ये देखिए पिन जा रही है हमारी, एक 7 नंबर की पिन और यहाँ पे हमारी 10 नंबर की पिन। ये घूम के इधर गई, हम इन दोनों यहाँ पे दोनों में से कहीं भी कनेक्शन जोड़ देंगे। 10 नंबर की पिन हमारी घूम के, ये देखिए इधर से घूम के इधर आई। फिर ये यहाँ से, ये देखिए मैं दिखा दूँ, पलट के दिखा दूँ यहाँ पे। ये देखिए इसमें PF लगा हुआ है, ये 104 नंबर का साइज, इसमें 104 नंबर का PF है। ये पिन यहाँ पे आई, फिर यहाँ से इधर गई। तो हम इस PF में इस साइड यहाँ हमारे एक कनेक्शन देंगे, इधर हम माइनस देंगे और इधर हम PF में प्लस देंगे ऑडियो की, इधर नीचे माइनस दे देंगे। ऑडियो इन ये हमारी जाएगी कनेक्शन। तो आइए स्टार्ट करते हैं वायरिंग को सोल्डरिंग करना। बोर्ड को क्लैंप में अच्छे से लगाएं ताकि हिले ना, और अपने जैसे भी आप सोल्ड करते हैं जिसमें आप कंफर्टेबल हो फील करने में, सोल्ड करने में, उसी तरह आप सोल्ड कर सकते हैं। ये देखिए मैं आपको दिखा दूँ चार्जर, ये मोबाइल चार्जर है, इससे हम 5 वोल्ट का इनपुट इसमें देंगे। तो अब इसको मैं आपको वोल्टेज चेक करा के दिखाता हूँ कि कितने वोल्ट है। आइए इसको प्लग कर लेते हैं, पावर सप्लाई में प्लग कर लेते हैं इसको, और मीटर में हम चेक करेंगे कि इसकी वोल्टेज में कितनी है। और इसमें प्लस माइनस का ध्यान रखें, गलत कनेक्शन ना जुड़े मीटर में, नहीं तो आपका मीटर ख़राब हो सकता है। चलिए हम चेक करते हैं वोल्टेज कितनी है। सेट कर लेते हैं, मैंने इसे 10 वोल्ट में सेट कर लिया है। अब मुझे बताएगा कितना वोल्ट इसमें हमारी पावर आ रही है। देखिए
5 वोल्ट। मैं आपको दिखा दूँ, 5 वोल्ट नहीं दिखा तो मैं आपको मीटर पे, ये देखिए मीटर का 5 वोल्ट मैं उठा के दिखाता हूँ आपको। ये देखिए 5 वोल्ट है पूरा, 4 और 6 के बीच में 5 वोल्ट दिखा रहा है। 5 वोल्ट पावर सप्लाई हम देंगे इसमें। तो चलिए सोल्डरिंग स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं आपको दिखा दूँ, ये देखिए 3.5 mm का इनपुट, ताकि इसमें ऑक्स वायर लगा सके। ये हम इनपुट देंगे, ये हमारी ब्लैक वाली ग्राउंड चली गई, और ये हम लेफ़्ट राइट को एक कर देंगे, जोड़ देंगे साउंड को। लेफ़्ट राइट हम एक कर देंगे और ग्राउंड की ग्राउंड में जोड़ेंगे। सोल्डरिंग लगा लेते हैं, सोल्डरिंग पे। चलिए ये देखिए हमने जोड़ी है ये यहाँ पे ऑडियो इन, और ग्राउंड के वायर को हम माइनस में जोड़ेंगे। ये हमारा ग्राउंड है, ग्राउंड में भी जा रहा है, और ये हमारी पिन 7 नंबर में भी जा रही है। अब इसके बाद हम स्पीकर वायर जोड़ेंगे, स्पीकर के कनेक्शन सोल्ड करेंगे। ध्यान से सोल्ड करना ताकि आपस में चिपके ना। और ये स्पीकर हमारा 4 ओम का स्पीकर है, ये हमारा 5.5 इंच का साइज़ है इसका। इसमें हम लगा लेंगे स्पीकर वायर, कनेक्शन जोड़ देंगे। स्पीकर को सीधा कर लेते हैं, और अब हम इसमें देंगे 5 वोल्ट इनपुट। तो चलिए 5 वोल्ट इनपुट की वायर सोल्ड कर लेते हैं, जो कि मेरे पास एक पुराना मोबाइल चार्जर पड़ा था, मैं उसी को यूज़ कर रहा हूँ। पहले हम प्लस लगा लेंगे, फिर माइनस लगाएंगे जो हमारा ग्राउंड में जा रहा है। देखिए कनेक्शन जोड़ती हमारा सर्किट चालू हो गया है। यहाँ देखिए, यहाँ से हम इनपुट देंगे, इधर हम इनपुट है हमारा। तो चलिए साउंड प्ले करते हैं, NCS का साउंड लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही क्लीन और क्लियर साउंड है, किसी भी तरह की हमिंग नहीं है साउंड में, बहुत ही क्लीन है। ये देखिए स्पाइडर कोई कैसे हिल रहा है, अप डाउन हो रहा है। चलिए अब इस म्यूज़िक को हम क्लोज कर देते हैं। दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिए, और अगर आपको कोई भी सवाल है तो नीचे कमेंट करना ना भूलिए। हो सके तो मैं सबके सवालों का जवाब दूंगा। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और बेल आइकन में क्लिक करना ना भूलिए। दोस्तों अगली वीडियो में इन 2 बोर्ड है मेरे पास, ये देखिए, ये मेरे पास 6243 का बोर्ड है, और ये मेरे पास 4440 का बोर्ड है। 2 बोर्ड है, इनके ऊपर मैं अगली वीडियो बनाने जा रहा हूँ। तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching. Like, comment, share for more tech updates.